अब हम जो है वो लिवर की परकशन करने लगे। लिवर की परकशन करने के लिए पहले आपने हाई परकस करना है अपर बॉर्डर ऑफ लिवर को फाइंड करने के लिए। तो यहाँ पे यूजुअली प्रेजेंट होता है ये इस साइड पे लिवर। तो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस जो कि हम बार बार वीडियोस में रिपीट करते रहे हैं, वहाँ से आपने परकशन स्टार्ट करनी है और हर इंटरकोस्टल स्पेस पे आपने परकस करना है। और ये भी साथ साथ नोट करना है कि आपको रेजोनेंट टू डल वॉइस है, ठीक है। यहाँ से लोअर बॉर्डर भी आपने राइट इलियक से परकस करना है, फिर आपने लंबर रीजन पे परकस करना है, फिर आपने हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन पे परकस करना है। अगर तो हिपैटोमेगैली होगी तो लोअर बॉर्डर काफ़ी लंबा आएगा। अगर नॉर्मल लिवर में तो हाइपोकॉन्ड्रियम के यहाँ पे अंदर अंदर ही लिवर हमारा प्रेजेंट होगा। और फिर जब हिपैटोमेगैली वाले पेशेंट में फिर हम एक तो अपर बॉर्डर से लेके फिर हम नीचे उतना मयरिंग टेप से मेजर कर लेते हैं कि कितनी हिपैटोमेगैली, फिर उस हिसाब से हम ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है। जो हमने परकशन करनी है ना अपर बॉर्डर ऑफ लिवर फाइंड करने के लिए, पेशेंट को कहना है या सब्जेक्ट को कहना है कि अपना जो सांस है वो होल्ड करे, सांस लो अंदर। फिर आपने यहाँ पे सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस से लिवर तक आना है, अपर बॉर्डर ऑफ लिवर करके फिर कहना है उसे एक्सेल आउट करो, फिर दोबारा परकस करना है और ये टाइडल परकशन हो जाएगी हमारे पास। ओके, स्प्लीन की आपने यहाँ से ऐसे ऐसे स्टार्ट करते करते लेके जानी है और नोट करना है आपने कि ड्रम लाइक से डल आ रही होगी। अब हम जो है वो सुप्राप्यूबिक ब्लैडर जिसमें यूरिनरी डिटेंशन हो जाए उसको परकस करेंगे। ये अम्बिलिकस के लेवल से आपने नीचे परकस करना है, ठीक है। फ्लूइड फील्ड जो प्रेजेंट होगा उसमें आपको डल आएगी। अब एसआईटीज़ के लिए परकशन में आपने अम्बिलिकस से यहाँ लेटरल रीजन तक जो है वो ऐसे परकस करना है और नोट करना है आपने डलनेस शिफ्ट होगी वो आपने नोट करना है। अब आपने एक मैन्योवर करवाना है ऐसे पेशेंट को उठा के, अगर एसआईटीज़ नहीं पता चल रही तो 30 सेकंड्स के लिए वेट करना है, फिर यहाँ पे दोबारा परकस करना है, ठीक है। तो आपको पता लग जाएगा कि एसआईटीज़ है कि नहीं, क्योंकि ग्रेविटी की वजह से सारा फ्लूइड इधर एक्यूमुलेट हो जाता है। तो एक और एसआईटीज़ को पहचान करने के लिए एक और होती है कि अम्बिलिकस जो है वो इन्वर्टेड होता है नॉर्मली। अगर एसआईटीज़ हुआ हो, पेट में पानी हो, तो आउटवर्ड होता है अम्बिलिकस, इन्वर्टेड नहीं होता। अब हम जो है वो परकशन के बाद ऑस्कल्टेशन पे आएंगे। ऑस्कल्टेशन पे भी आपने अम्बिलिकस के लेवल पे राइट साइड पे रख के महसूस करना है कि आपको कोई बॉवल साउंड्स सुनाई दे रही हैं कि नहीं, ठीक है। इसी तरह आपको एक बॉवल साउंड आ जाएगी 2 मिनट में एक दफ़ा या 5 मिनट में 2 दफ़ा। फिर इसी तरह लेफ्ट साइड पे आप देख लें, या तो अगर इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन हुई होगी या कोई और डिजीज़ लाइक मतलब कि बॉवल साउंड एब्सेंट हो गई, इंटेस्टाइन आपस में ऐसे ऑब्स्ट्रक्ट हो गई हैं घुल मिल के, तो उसमें आपको बॉवल साउंड नहीं सुनाई देंगी। नॉर्मली आपको हर 5 से 10 सेकंड के बाद एक आई जाती है एडल्ट पेशेंट में, ठीक है, सब्जेक्ट पे। तो ये सारा कुछ करके आपने जो एक्सपोज किया होगा एरिया उसको कवर अप करना है और थैंक्स द पेशेंट कहना है।